ये जो रेन वायर देख रहे हैं आप, ये ब्लू जोन कंपनी का हैगा, जो आता है प्रीमियम क्वालिटी का और बहुत ही अच्छी सर्विस रहती है इसकी। 3M टेप लग के आता है और एक बार जो लग गया दोबारा नहीं निकलता दोस्तों। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है, 5 से 6 साल चलता भी हैगा और 3M टेप एक बार ये चिपकता है दोबारा नहीं निकलता हैगा, क्योंकि प्रीमियम क्वालिटी का J4 कंपनी से आता है टेप, वो उस कंपनी का हैगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को हमारे फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल बने रहे। इसमें आपको एक्सेसरीज की तमाम जानकारी मिलेगी। अगर आप 2 वायर लगवाना चाहते हैं तो ब्लू जे कंपनी का जरूर लगवाएं दोस्तों।